Hi guys, welcome to my channel. So it was 5:30 in the morning when we decided to travel to Hampi. No, we decided it prior, but yes, we started our journey at 5:30 in the AM because of the huge traffic of Bangalore. We wanted to just avoid it. So at 7 AM, we took our first stop because we were traveling for like 1.5 hours, I mean around 2 hours. So yeah, for the first stop, we have halted in this restaurant and we just ordered our breakfast. So it was just a mini South Indian breakfast and everyone had ordered their own preference. I ordered a tea because it was mandatory. Later on, I ordered this coffee as well. And the side views was so pretty. Hampi is like around 370 kilometers away from Bangalore. And yes, if you avoid the traffic of Bangalore, you will reach there in like 5-6 hours, yeah. So yeah, in between we had some little stops to click the pictures and have little tea coffee, and it was a beautiful journey. We were not getting tired for a moment because the side views were very pretty. So finally we entered in Hampi, and here you can see the greenery and these broken mountains. It has its own history, but coffee mesmerizing view tha. And then we just reached to our resort, which was Hampi's Feathers. It was a very beautiful resort. I will suggest if you ever visit Hampi, just stay in this resort. And yahan pe hame pehle welcome drink serve hui thi. So peene ke baad we just went for our rooms, and rooms we were like pretty decent. Matlab, it was not feeling like it's a jungle resort. It was very cool rooms. Later you will see the tour also. So yahan se rasta gaya tha, and I will give you a quick tour of this beautiful room. So this was the entrance, such a pretty blue color of the door. And later yahan pe thi do chairs with a small table, a good size bed. Then yahan pe ye apna coffee section jo ki bahut hi mandatory hai, and uske baad yahan pe chhota sa fridge bhi tha. उसके बाद ये काफ़ी अच्छी बड़ी सी वार्डरोब इन्होंने दी हुई थी, काफ़ी स्पेशियस भी थी. एंड यहाँ पे एक मिरर भी था बड़ा सा. एंड अंदर जाकर के वॉशरूम वॉज सो ह्यूज, आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग आई मस्ट से, बट काफ़ी प्रिटी डिसेंट वॉशरूम था एंड आई लाइक्ड इट. एंड वन इम्पॉर्टेंट थिंग, बाहर का जो व्यू था ना, ओ माई गॉड, इट वॉज सो मेसमराइजिंग. यहाँ से ओपन करके आपको बाहर का व्यू दिखता है, एंड जस्ट सी द प्रिटी लिटिल लेक एंड यहाँ की ग्रीनरी एंड दूर का जो सीन था, ओ माई गॉड, इट वॉज सो कूल. एंड देन वी केम फॉर लंच बिकॉज 12:00 बज चुके थे हमें, एंड यहाँ बाहर बैठ के हमने अपना लंच ऑर्डर किया. काफ़ी ब्यूटिफुल प्लेस थी ये, और काफ़ी सामने अच्छा व्यू भी आ रहा था. एंड वी ऑर्डर अवर लाइक यू नो नॉर्थ इंडियन फूड, वही हमारा प्रेफरेंस होता है. शाम को रेडी वेडी होके हम गए थे पहले सानापुर लेक घूमने के लिए. एंड यहाँ पे काफ़ी पतला सा रास्ता था लेक पे जाने के लिए, एंड बगल में ही जस्ट राइट यू कैन सी द लेक. इट वॉज जस्ट अवर हेड लेवल, एंड इतनी बगल में इतनी ऊपर लेक देख के आई वॉज शुक. बट यह काफ़ी प्यारा व्यू था क्योंकि बारिश हो रही थी. बहुत सारे लोग प्रेफर नहीं करते बारिश में ट्रेवल करना, बट आई लव द वेदर. एंड यहाँ पे लेक बहुत बड़ी थी, कोनार्कल राइड भी हो सकती थी, बट वी अवॉइडेड बिकॉज ऑफ द रेन. एंड काफ़ी सारे पिक्चर्स एंड वीडियोज़ लेने के बाद वी वेंट ऑफ. एंड यहाँ पे काफ़ी सारे अनवांटेड गेस्ट भी आ गए थे, बट या वी डील्ड विद इट. देन लेटर ऑन इन द इवनिंग वी रीच्ड आवर रिसॉर्ट बैक, क्योंकि और कहीं जाने के लिए मन नहीं था. देन वी ऑल हैड आवर टी एंड जस्ट एंजॉयड द व्यू. सो नेक्स्ट डे जल्दी उठ के वी रश टू आवर ब्रेकफास्ट, और साथ में वी टुक द व्यू ऑफ आवर रिसॉर्ट. काफ़ी प्यारा, काफ़ी ग्रीनरी थी यहाँ पे, एंड वेदर वॉज ऑल्सो वेरी ऑसम. तो थोड़ा बहुत यहाँ का घूम घाम करके वी वेंट फॉर आवर ब्रेकफास्ट, एंड वही बेसिक ब्रेकफास्ट बूफे की चीज़ें हमने इकट्ठी की एंड स्टार्टेड ऑफ विद आवर ब्रेकफास्ट. एंड उसके बाद थोड़ा और सीनिक व्यू इन्जॉय किया रिजॉर्ट का. काफ़ी बड़ा रिजॉर्ट था, एंड आई विल मेंशन द लोकेशन. इफ़ यू आर प्लानिंग टू गो, यू कैन चेक दिस प्लेस. You can see how green and how pretty it looks. And यहाँ पे बहुत टाइप के फ्लावर्स थे which look very pretty. उसके बाद छोटा सा टी ब्रेक लिया हमने, व्यू इन्जॉय किया और रेडी हो गए अपने आज के दिन के लिए.
कई सारी जगह एक्सप्लोर करनी थी बिकॉज हमारे पास बहुत थोड़ा ही टाइम था. सो वी ऑल जस्ट स्टार्टेड ऑफ एंड यहाँ पे हमने सबसे पहले अपना स्टॉप लिया अंजना हिल्स पे. ये अंजना माता का टेम्पल है एंड काफ़ी सारे स्टेप्स हैं इसमें, 500 स्टेप्स काउंट कुछ आसपास हैं ऊपर जाने के लिए. एंड यस, हमने भी यहाँ पे कुछ मैंडेट थिंग्स खरीदे जो कि सब ने रखा था. एंड यस, अपने अपने स्टाइल में वो सब कवर अप करके वी स्टार्टेड ऑफ फॉर द जर्नी. एंड काफ़ी सारे स्टेप्स थे तो थोड़ा बहुत लंबी सांस भरते हुए हमने अपने यात्रा शुरू की. एंड बीच बीच में थोड़ा बहुत स्टॉप भी लेना पड़ रहा था बिकॉज ऑफ सो मैनी पीपल. वहाँ पे इतनी भीड़ थी कि सीढ़ियों पे ट्रैफिक लग रखा था. एंड फाइनली वी रीच्ड और यहाँ पे आप भीड़ देखो, देयर वाज सो मैनी पीपल. एंड यस, हमारा नंबर भी फाइनली आ ही गया था. सो हियर वी एंटर द टेम्पल एंड यहाँ पे प्रसाद वगैरह लोग ले रहे थे. यहाँ पे हनुमान जी की बहुत बड़ी फ़ोटो थी और अंदर पूरी की पूरी प्रतिमा थी, आप देख सकते हो. इसमें बहुत ज़्यादा क्लियरली नहीं आया है बिकॉज इट वॉज नॉट अलाउड. एंड यहाँ बाहर लोग अपना अगरबत्ती धूप बत्ती एंड नारियल वगैरह फोड़ रहे थे. काफ़ी अच्छा व्यू भी था, मौसम काफ़ी अच्छा था, धूप नहीं थी जो कि मैंने सुना था हम्पी में बहुत होती है. सो अच्छा था दर्शन. एंड उसके बाद हम सब नीचे आ गए. एंड यस, यहाँ पे थोड़ी बहुत एमिनिटीज़ मिल रही थी, जिसको जो लेना था उसने वो लिया. एंड देन वी स्टार्टेड ऑफ फॉर आवर नेक्स्ट जर्नी, नेक्स्ट डेस्टिनेशन जो कि थी विट्ठला टेम्पल. यस, तो यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक हमने लिया जस्ट बिकॉज भुट्टा खाना था हमें. एंड ऐसे मौसम में भुट्टे का कुछ अलग ही मज़ा होता है. सो यस, भुट्टा वगैरह लेने के बाद हमने स्टार्ट किया अपना आगे का कार्यक्रम और पहुँच गया विट्ठला टेम्पल. अभी तक धूप नहीं निकली थी, बारिश हल्की हल्की हो रही थी जिसकी वजह से घूमना और सफल हो रहा था अपना. एंड यहाँ पे अपन ने बग्घी ले ली थी क्योंकि काफ़ी चलना था, तो वी वर नॉट लाइक प्रिटेंडिंग कि हमें चलने का मन था. सो हमने बग्घी ले ली एंड बीच बीच में हमें गाइड बता रहे थे कि ये सब जो चीज़ें बनी हुई हैं ये क्या रिजेंबल करती हैं एंड एवरीथिंग अबाउट द हिस्ट्री. सो ये था विट्ठला टेम्पल का मेन गेट एंड ये अंदर का पूरा व्यू था इन 360 डिग्रीज. यू कैन सी काफ़ी कुछ था यहाँ पे एक्सप्लोर करने के लिए. सो एक एक करके हम सब मॉन्यूमेंट्स के अंदर जा रहे थे एंड गाइड वॉज एक्सप्लेनिंग अस इन डिटेल्स अंदर क्या था क्या नहीं था, पहले से रिलेटेड जो भी चीज़ें थी. अगर आप हम्पी जाओगे तो आई सजेस्ट यू टेक अ गाइड क्योंकि अकेले आपको यहाँ समझना बहुत मुश्किल होगा. एंड उसके बाद ये अपना फेमस स्टोन चैरियट जो कि आपको 50 रुपीज़ नोट के पीछे भी दिख जाएगा. देन हम आ गए थे क्वींस बाथ. यहाँ आज सच कुछ एक्सप्लोर करने के लिए था नहीं, बट इट वॉज वन ऑफ द यू नो फेमस प्लेसेज इन हम्पी. सो आना था बस यहाँ पे ऐसे ही एक छोटा सा यार्ड सा बना हुआ था. सो बस उसके बाद हम लोग आ गए थे रामचंद्र हजारा टेम्पल, शायद यही नाम है. एंड यहाँ पे हल्की फुल्की बारिश भी हो रही हुई थी, आपको दिख रही होगी. बट यस, थोड़ा बहुत एक्सप्लोर किया हमने यहाँ पर भी एंड काफ़ी कुछ सेम ही था यहाँ पे. उसके बाद हमने लंच किया अराउंड 5 PM पे, या इट वॉज टू लेट, बट खाना तो खाना ही था. एंड सब ने अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ ऑर्डर कर दिया था. सो यस, वी लव आवर नॉर्थ इंडियन देसी मील, सो हमने भी वही ऑर्डर किया. बीच में रुक के कुछ चीज़ें देखी हमने जो थोड़ी अच्छी लगी. एंड शाम में वी इन्जॉयड दिस व्यू, पूल व्यू. यस, सो सब ने पूल में इन्जॉय किया थोड़ा बहुत. एंड द नेक्स्ट मॉर्निंग वी फाइनली गॉट रेडी क्योंकि घर जाना था वापस. एंड यस, वी स्टार्टेड आवर जर्नी क्योंकि हमें बैंगलोर भी निकलना था एंड काफ़ी लंबी यात्रा होने वाली थी. सो यहाँ पे एक छोटा सा टनल भी मिला विच रिमेंबर्ड अस द फेमस अटल टनल, बट ये उसके मुकाबले बहुत छोटा था, बहुत छोटा. एंड ये टनल क्रॉस करने के बाद हमने अपनी लास्ट पॉइंट एक्सप्लोर करने के रास्ते में रुके थे. ये बैक वाटर था फेमस तुंगभद्रा डैम का, बट ये था तो बैक वाटर बट ये प्रॉपर सी जैसी फीलिंग दे रहा था. एंड यहाँ पे थोड़ा स्टॉपेज लिया हम लोगों ने एंड काफ़ी अच्छी हवाएं वगैरह चल रही थी तो फ़ोटो शोटो हमने क्लिक की एंड अपनी जर्नी दोबारा स्टार्ट की. सो यस, आफ्टर 7 to 8 hours वी रीच्ड टू बैंगलोर एंड यस दैट वॉज द एंड. सो इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ कंसिडर सब्सक्राइबिंग फॉर सर्च कन. आई सी यू माई नेक्स्ट, बाय.